अरुण जी, आपके लिए शायरी है, ज़रा ध्यान से सुनना मेरे बाबू। बहुत ही प्यार से मैंने ये शायरी को सिर्फ़ और सिर्फ़ आपके लिए बनाया है। चलिए फिर शायरी को स्टार्ट करते हैं। प्यार का अंजाम कौन सोचता है अरुण जी, प्यार का अंजाम कौन सोचता है, चाहने से पहले नीयत कौन देखता है, नीयत कौन देखता है। मोहब्बत है एक अंधा एहसास अरुण जी, मोहब्बत है एक अंधा एहसास, करते हैं सब पर मुकाम कौन जानता है, करते हैं सब पर मुकाम कौन जानता है। हमें तो सिर्फ आपसे बेइंतहा मोहब्बत है, आगे क्या होगा कौन जानता है।